Hey guys, welcome back to the channel. This is me Tejas. You're watching Element Tech and आज एक बहुत ही स्पेशल अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ मैं आप सबके लिए. Because in this video I'm going to unbox these are the buds which I'm going to unbox in this video. Well, ये bud बहुत ही एकदम काम की चीज़ है because ये कान साफ करने के काम में आता है और बहुत सारी गुदगुदी भी होती है. Well, मजाक की बात साइड में रखते हैं. आज we are going to unbox these are the Realme wireless bud which I'm going to unbox in this video. जैसे कि आपको पता है कि जो Realme है वो फ़ोन पे फ़ोन लाते जा रहे हैं एक साल से एंड देखा जाए तो Realme एक बरगद की पेड़ की तरह है, मतलब सब जगह पे अपनी टहनियाँ घुसा रहा है. कहने का मतलब ये कि जो Realme है वो ऑलरेडी अपने फ़ोन केसेस निकाल चुका है, अपने पावर बैंक्स निकाल चुका है एंड अपने ईयरफोन्स भी निकाल चुका है. And finally it has entered into the wireless market with these Realme buds. Sorry, मैंने पहले गलत पढ़ लिया था. These are Realme buds wireless, not Realme wireless buds. So anyways, this is my first unboxing on this channel, so please make sure that you don't judge me and अगर judge करना है तो सीधे जाके पहले सब्सक्राइब बटन दबाओ and comment section में जितना judge करना है कर सकते हो. Feel free to say anything that you want. So anyways, फटाफट इसको unbox कर लेते हैं and मैं आपको बताता हूँ कि कैसा है ये प्रोडक्ट and उसके स्पेसिफिकेशंस क्या है वो तो बताते रहूँगा. So let's get with the unboxing. So, जैसे कि आप देख रहे हैं दिस इज द Realme Buds Wireless. मैं एक बहुत ही स्पेशल चीज़ बताना चाहता हूँ इन बड्स के बारे में. मैंने ये सुना तो नहीं है बट इट इज़ अ गारंटी दैट ये बड पे आप बहुत सारी बड़बड़ भी कर सकते हो. आई मीन दैट इज़ व्हाई दे आर कॉल्ड बड्स, राइट? वेल, बॉक्स की क्वालिटी तो अच्छी लग रही है मुझे. दोनों साइड में उसके Realme की ब्रांडिंग्स आ जाती है एंड टॉप पे एक हैंडल दिया जाता है जिसे आप खींच सकते हैं इसको. बॉक्स के बैक साइड में देखें तो बॉक्स के यहाँ पे ऊपर उसके स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं एंड यहाँ पे एक सुंदर सा एक लंबा सा चित्र दिया हुआ है इस ईयरफोन्स का. यहाँ पे बटन्स दिए हुए हैं, 3 बटन्स आते हैं, एक पॉजिटिव और नेगेटिव एंड एक जो बीच वाला आता है उसमें दबाने से करंट आता है क्योंकि पॉजिटिव एंड नेगेटिव बहुत एक दूसरे को कनेक्ट नहीं, मजाक कर रहा हूँ. यहाँ पे आ जाते हैं. सो देखा जाए तो सीमलेस कनेक्टिविटी है एंड 11.2 mm का एक बेस बूस्टेड ड्राइवर है. 12 आवर्स का प्लेबैक मिलता है. ब्लूटूथ 5.0, एक IP रेटिंग है विच इज़ स्वेट प्रूफ. IP रेटिंग 6 होती तो वाटर रेजिस्टेंट होगा बट इट इज़ IP रेटिंग 4, सो आई गेस पानी में डुबाना मत इसको कभी भी. फ्लेक्सिबल नेक है, इसका जो नेकलेस है वो फ्लेक्सिबल है. अगर आप इसकी प्राइस देखें तो यहाँ पे ऑन द बॉक्स लिखा हुआ है 1999 विच इज़ ऑलमोस्ट 2000, बट एक ऑनलाइन आपको 1600 to 1800 की रेंज में मिल जाता है. तो फटाफट इन ईयरफोन्स को अनबॉक्स कर लेते हैं. तो अनबॉक्स करने के लिए हम मैं खींच लेते हैं इसको. देखा है तो ज़्यादा कुछ मिलता नहीं बॉक्स के साथ, बस इतना एक बॉक्स है एंड सीधे आपको ये ईयरफोन्स भी देखने को मिल जाते हैं. यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, येलो एंड ब्लैक के कलर में ये मिल जाएंगे आपको. तो मैं फटाफट इसको निकाल लेता हूँ यहाँ से बॉक्स से. पैकेजिंग तो काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे बिकॉज एकदम परफेक्टली फिट है सारी चीज़ें. मैं बॉक्स को साइड में रख देता हूँ ज़रा. तो अभी आता है इस ईयरफोन्स पे. देखा है तो यार ओहो मतलब यहाँ की एक रबराइज फिनिश दिया हुआ है इस नेकलेस पे एंड ये फ्लेक्सिबल नेकलेस है जैसे पीछे दिया इसमें बताया गया था बॉक्स पे. एंड ये कोटिंग का तो मैं क्या बताऊँ यार, जो रबराइज फिनिश है ना इस पर बहुत सही है, एकदम चिकनी से बहुत सा रब करने का मन करता है. आई मीन गलत सेंस में मत लेना. एनीवेज मूविंग फॉरवर्ड, यहाँ पे आपको एक येलो कलर के वायर्स मिल जाएंगे एंड ब्लैक कलर का नेक बैंड है. तो येलो कलर के वायर्स पे अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो एक ट्रेड्स आते हैं. तो आई गेस क्वालिटी बहुत अच्छी है एंड बहुत ही प्रीमियम लगता है हाथ में पकड़ने के बाद. अभी लेफ्ट साइड राइट साइड कौन सा देख लेता हूँ मैं फटाफट. ओके, सो ये जो बटन वाला पार्ट है ये आएगा राइट साइड में. अगर याद रखना है तो Realme का R एंड राइट से रिलेट कर सकते हो, नहीं करना है तो मत करो, कोई भी दिक्कत नहीं है. दिस आर द Realme ब्रांडिंग जो है वो लेफ्ट साइड में आ जाती है. वेल, इन ईयरफोन्स का एक सबसे बेस्ट पार्ट मैंने ये नोटिस किया कि जब भी मैं इसको डिटैच कर देता हूँ, डिटैच करने के बाद ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाते हैं. मतलब अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पे LED ब्लिंक होगी हुई तो LED ब्लिंक होती है क्योंकि वो ऑन हो जाते हैं एंड ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं डिवाइस से. एंड अगर मुझे बंद करना है तो ऑल आई हैव टू डू इज़ जस्ट कनेक्टेड एंड LED बंद हो गई. सो अगर ये प्राइस पॉइंट पे Realme इतना फीचर्स दे पा रहा है तो इट इज़ वेल डन Realme. वेल एनीवेज, जो ईयरबड्स हैं जो कान में डालना होते हैं उसके नीचे भी आपको एक येलो कलर का डिज़ाइन मिल जाएगा. तो येलो एंड ब्लैक इसका कलर कोडिंग बोल सकते हैं.
एंड एक ये ऐसा शार्क के फिन जैसा कुछ मिल जाता है, इससे आप अपने दोस्तों को डरा सकते हो, मतलब ऐसे पानी से लेके जाके, जैसे टॉम एंड जेरी में दिखाते हैं। एनीवेज, तो ये एक्चुअली दिए इसलिए जाते हैं बिकॉज ये इन बर्ड्स को सपोर्ट करते हैं, मतलब आप एक बार कान में लगा दो तो फटाफट वो नहीं निकल पाते। एंड अगर आपने नोटिस किया होगा तो अक्टूबर का महीना आ रहा है एंड अक्टूबर हीट होती है, तो बहुत ही गर्मी होती है आजकल। एंड गर्मी में बेसिकली होता है क्या कि जो रेड कलर है वो गर्मी का बहुत ही बड़ा दुश्मन है। तो जहाँ पे भी आपको रेड कलर दिखेगा ना, मतलब वीडियो के नीचे या फिर कहीं भी अगर आपको रेड कलर मिलेगा तो उसको जोर जोर से मारो, मतलब क्या होगा कि रेड कलर का इफेक्ट जो है वो आप पे नहीं आएगा एंड आप अक्टूबर हीट से सेफ रहोगे। वेल, अभी फाइनली अनबॉक्सिंग हो चुकी है, नाउ इट इज टाइम टू ट्राई दीज आउट। दीज ईयरफोन्स आर, मतलब मैंने बहुत जगह पे सुना है कि ये ईयरफोन्स का बेस बहुत ही सही है, तो बेस टेस्ट करने के लिए द बेस्ट वे इज टू यूज अ बेस बूस्टेड सॉन्ग। तो फटाफट मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। मैं कनेक्ट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस एक डिटैच करना है जो मैग्नेट है वो, एंड विद इन 2 सेकेंड्स मैंने अभी कैलकुलेट किया कि विद इन 2 सेकेंड्स ये मेरे डिवाइस से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं अगर मेरे फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन है तो। सो लेट्स ट्राई इट आउट। मैं एक बेस बूस्टेड सॉन्ग सर्च करता हूँ यूट्यूब पे एंड विल जस्ट ट्राई इट एंड प्ले इट। सो या हो बहुत सही यार, बहुत सही यार, बहुत सही है। I mean, मुझे आजू-बाजू का तो कुछ सुनाई नहीं दे रहा, लाइक लिटरली कुछ सुनाई नहीं दे रहा। एंड अभी मेरा भाई सामने बैठा है, लाइक ही इज लिटरली सिग्नलिंग मी कि आवाज स्लो बात कर। मतलब एक्चुअली मैं बहुत फुल वॉल्यूम पे सुन रहा था एंड लिटरली दीज इन ईयर ईयरफोन्स आर बहुत सही, मतलब मेरे को तो बहुत अच्छे लगे। मैं फटाक से इनको ऑफ कर देता हूँ। बेसिकली देखा है तो यार बेस इनका बहुत सही है, मतलब लिटरली कान में ऐसा बजता है पूरा बेस। तो आई एम लिटरली हैप्पी विद द बेस दैट दिस ईयरफोन्स आर प्रोवाइडिंग। वेल, देखा है तो मैं और भी आगे इसको यूज़ करूँगा एंड आई विल मेक श्योर दैट आई विल गिव यू एन इन डेप्थ रिव्यू ऑफ दिस ईयरफोन्स within a week. So stay tuned for that, and to get the notification of that video, make sure you subscribe to the channel and also click on the notification bell so that you do not miss any updates. Anyways, बात करें ईयरफोन्स के बारे में वापस से, तो यार बेस मुझे बहुत सही लगा। बेस बहुत अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है एंड आई डोंट थिंक बहुत जल्दी ख़राब होने वाला है ये। बट एक बात मैंने जो है वो नोटिस की है कि ये जो येलो कलर जो है ना, ये थोड़ा मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि शायद जल्दी ख़राब हो जाए, मतलब एक येलो डर्टी फेलो वाला केस हो सकता है इसमें, बिकॉज इस पे जो थ्रेड्स है वो डस्ट फटाफट से पकड़ सकते हैं, दैट इज़ व्हाट आई फील। बट लॉन्ग टर्म यूज़ के बाद ही पता चलेगा वो चीज़। सो एनीवेज, दिस वाज इट फॉर दिस वीडियो गाइज। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो and make sure that you subscribe to the channel and click on the notification icon so that you do not miss any updates on this channel, because बहुत ही तगड़ा वाला कंटेंट लाता हूँ मैं। एंड अगर चाहिए तो यू कैन गो एंड चेक आउट माय अदर वीडियोस, मेरे नीचे लिंक में सब जगह पे दिया हुआ है, जाके देख लो। ऑल्सो कमेंट डाउन बिलो कि आपको ये रियलमी के वायरलेस बड्स जो है वो कैसे लगे कान साफ करने के। एंड ऑल्सो कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि रियलमी के बड्स, आई मीन सॉरी ये नहीं, ये तो बॉक्स है, रियलमी के बड्स जो है वो कैसे लगे एंड वुड यू एक्सपेक्ट टू बाई योरसेल्फ और नॉट, मतलब खरीदोगे कि नहीं है वो बताओ यार। एंड ऑल्सो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो एंड जो करना है कर दो, बस कर दो। So thank you for watching this video. This is me Tejas, you're watching Element Tech, and stay tuned for the in-depth review of the Realme Buds. Realme Buds. Bye bye.